अस्सलामुअलैकुम, मैं आफ्ताब भंडारा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हमारे पास ओप्पो A31 आया है, उसका टच काम नहीं करता, तो देखते हैं कि वो कैसे ठीक होगा। तो ज़्यादातर मसला जो पानी वगैरह लगा होता है, वाटर डैमेज होता है, उस वजह से टच जो है उसकी स्टेप डिस्टर्ब हो जाती है और वो काम छोड़ जाता है। तो मैकेनिक हज़रात जो है वो आईसी को हीटिंग करना शुरू कर देते हैं और वो ये फ़ॉल्ट नहीं होता। फ़ॉल्ट हमेशा ज़्यादातर पैनल में आता है। तो मैंने भी ऐसे ही देखा है कि इसमें फ़ॉल्ट क्या आ रहा है, तो मैंने सोचा कि इसकी वीडियो बना के आपको दिखा दूं। तो ये मैंने चेक किया है, तो इसका टच बिल्कुल काम नहीं कर रहा था। तो मैंने फिर इसको अभी नया पैनल लगा के देखते हैं, तो हो सकता है ये ठीक हो जाए। लेकिन मेरा अंदाज़ा है कि ये 100% ठीक हो जाएगा, क्योंकि जो वाटर डैमेज होता है उसका ज़्यादातर जो मसला है वो पैनल का इशू होता है। तो देखते हैं, अगर आपने हमारा चैनल AB मोबाइल रिपेयरिंग लैब सब्सक्राइब नहीं किया तो बहुत जल्द सब्सक्राइब कर लें, और अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक और शेयर लाजमी किया करें। मैं हूं आपका अपना मंडी मदरसे का मैकेनिक आफ्ताब अहमद भंडारा, और हमारी शॉप है मलक नदीम मोबाइल सेंटर, मंडी मदरसा, हाईवे रोड। अगर आपने कोई मोबाइल ठीक करवाना हो तो भी हमसे रब्ता कर सकते हैं, या कोई मोबाइल नया लेना हो तो भी हमसे रब्ता कर सकते हैं। तो ये मैंने नया टच लगाया है, तो ये अभी ऑन हो रहा है सेट। ये ऑन हो जाएगा तो चेक करते हैं कि ये मुकम्मल काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। ये तकरीबन बिल्कुल ठीक काम कर रहा है, सही बिल्कुल ओके हो गया है। इसका जो पैनल का ही मसला था और पैनल हमने चेंज कर दिया है। जब हमने इसको देखा तो हमें पहले ही पता चल गया था कि इसका पैनल का मसला है। तो मेरे पास एक और सेट आया हुआ है, तो उसके तमाम आईसी वगैरह उतारे हुए हैं, तो उसमें भी यही पैनल का मसला था। लेकिन वो पहले किसी कारीगर ने आईसी वगैरह भी उतार दिए हैं उसके। तो अभी मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको समझ आ सके कैसे ठीक है।